Hello students, welcome to the next lecture of SETS. In this lecture, I would be covering NCERT exercise 1.5. Basically, in this exercise, the discussion would be about complement of a set. Now, what do you mean by complement of a set? उसके लिए आपको पहले एक बार रिवाइज करना है लास्ट लेक्चर का सब्ट्रैक्शन ऑफ सेट्स. व्हाट आई हैव टोल्ड यू इन द लास्ट लेक्चर दैट वाज सब्ट्रैक्शन ऑफ सेट ए माइनस बी. व्हाट वाज दैट? एक्स सच दैट एक्स बिलोंग्स टू ए एंड एक्स डज नॉट बिलोंग टू बी. यानी कि ए माइनस बी वाज अ सेट जिसमें से हम क्या करते थे, सेट ए में से सेट और बी के, ए और बी के कॉमन एलिमेंट डिस्कार्ड कर लेते थे. सो दैट वाज ए माइनस बी, राइट. अब कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट के बारे में हम बात कर रहे हैं. कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट इज एक्चुअली यूनिवर्सल माइनस ए. इट मींस व्हाट? क्या हुआ इसका मतलब कि व्हाट वी नीड टू डू इफ वी नीड टू फाइंड आउट कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट, व्हाट वी हैव टू डू, we have to discard the elements of A from the universal set. Socho, concentrate karo. A minus B kya tha? It is a set representing those values of A which are not in B. It means what? What we used to do, we discard those elements of set A which are common to both A and B. Same manner, over here we will discard those elements of universal set which are common to both universal and A. तो यूनिवर्सल में तो सब कुछ आता है, तो व्हाट वुड बी द कॉमन एलिमेंट्स ऑफ यूनिवर्सल एंड ए? ऑब्वियसली इट वुड बी ए. सो दैट्स व्हाई ए कॉम्प्लीमेंट यूनिवर्सल माइनस ए. लेट्स गो विद एन एग्जांपल. सपोज आई डू हैव अ यूनिवर्सल सेट एज 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6 एंड सेट ए एज 1, 2, 3. सो व्हाट वुड बी ए कॉम्प्लीमेंट? ए कॉम्प्लीमेंट जैसे हमने कहा इट इज यूनिवर्सल माइनस ए, तो यूनिवर्सल माइनस ए यूनिवर्सल सेट में से ए सेट के कॉमन एलिमेंट डिस्कार्ड कर देंगे. व्हाट आर द कॉमन एलिमेंट्स टू देम? 1, 2, 3. सो आफ्टर डिस्कार्डिंग 1, 2, 3 आई हैव बीन लेफ्ट विद 4, 5 एंड 6. सो दिस इज ए कॉम्प्लीमेंट विद अस. अब इसी को लेट सपोज वी हैव अ वेन डायग्राम. हाउ डू वी रिप्रेजेंट complement of set through a Venn diagram? Let's see to this. Suppose this is universal set, this is set A with me. So what would be A complement? If you understand it properly, A complement would be this red color shaded region. The red color shaded region is representing A complement. This red color shaded region is representing A complement. Why this so? Suppose यूनिवर्सल में से ए सेट के एलिमेंट अगर डिस्कार्ड कर दूंगा तो कौन सा रीजन बचेगा? यही तो रेड कलर का शेडेड रीजन. सो दैट्स व्हाई ए कॉम्प्लीमेंट इज व्हाट? यूनिवर्सल माइनस ऑफ ए. मोर ओवर सपोज लेट सपोज थ्रू दिस एग्जांपल एज वी आर सेइंग कि यूनिवर्सल कंटेन 1, 2, 3, 4, 5, 6 सेट ए कंटेन 1, 2, 3. इट मीन्स 1 वुड बी देयर, 2 वुड बी देयर, 3 वुड बी देयर. सो 4, 5 एंड 6 these three elements 4, 5 and 6 would not be inside the set A, rather they would be external to the set A. But though they would be lying in the universal set, but they would not be lying inside the set A. So that means complement of set A, right? I hope ye clear ho chuka hoga aap logon ko. Example aap isko aur is tarike se bhi soch sakte hain. Let's suppose ek minute aise soch ke dekhiye. Universal let's suppose is a set of natural numbers, a set of even natural numbers x such that x equals to 2n where n belongs to natural number. It means what? Set A is representing even natural numbers. So what would be a complement in that case? Natural number mein se even natural number discard kar do. So what do you have been left with? Kya bachega? Set of odd natural numbers. So a complement would be set of odd natural numbers, right? So this is about complement of set A. Now let's discuss few properties about that.
First one, a complement for the complement. जब इसको आप सिंपल एग्जाम्पल से ही इसी एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, यूनिवर्सल वॉज गिवन, ए वॉज गिवन, ए कॉम्प्लीमेंटेड वी हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड. लेट सपोज ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट कैलकुलेट करना है, तो इट मीन्स वॉट, आप उसको कंसेप्ट वाइज चलिए, वॉट इज ए कॉम्प्लीमेंट, हाउ डू वी कैलकुलेट कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट ए, वी रिड्यूस, वी डिस्कार्ड दोज एलिमेंट्स ऑफ दिस सेट विच आर कॉमन टू यूनिवर्सल. In simple words, we discard element of set A from universal. तो अगर मुझे एक कॉम्प्लीमेंट का फर्दर कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो what I need to do, universal से मुझे क्या करना है, A कॉम्प्लीमेंट के एलिमेंट डिस्कार्ड करने हैं. तो what I would have been left with, universal 1, 2, 3, 4, 5, 6 है, A कॉम्प्लीमेंट 4, 5, 6 है, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 में से अगर मैं ये तीन एलिमेंट डिस्कार्ड कर देता हूं, तो what I have been left with, set containing 1, 2 and 3. Which is equal to which is equal to set A. Right? So this is the property. That is, A complement equals to A complement's complement equals to A. Universal may say A complement ke agar element mein discard kar deta hun, 4, 5, 6 discard kar deta hun, to kya reh jayega mere paas? 1, 2, 3. So that's why 1, 2, 3 kisko return kar raha tha. Set A ko. So A complement's complement would be equal to A. Right? So this is your first property. Next, this law is called as De Morgan's law. Now, what is De Morgan's law? A union B whole complement. A union B whole complement. You have to learn this law. A union B whole complement is equals to A complement intersection B complement. A union B whole complement is equals to A complement intersection B complement. We can go through. इसको समझाने के लिए मैं सिंपल कंसेप्ट के थ्रू आपको समझाता हूं. सपोज दिस इज सेट A, दिस इज सेट B. दिस इज योर यूनिवर्सल सेट. अब आप अपने आप सोच के देखें, आई नीड टू कैलकुलेट A union B whole complement. A union B क्या हुआ? ये कंप्लीट रीजन, राइट? सो कॉम्प्लीमेंट वुड बी व्हाट? एक्सटर्नल रीजन, दिस रीजन, राइट? सो दिस रीजन दैट आई हैव शेडेड ओवर हियर इज रिप्रेजेंटिंग व्हाट? ए यूनियन बी फॉर कॉम्प्लीमेंट. सो अब मैं ही चेक करना चाहता हूं कि वाई डिस होगी लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड, ये कैसे स्केल करोगी? आप इसको वेन डायग्राम के थ्रू, मैंने लेफ्ट हैंड साइड रिप्रेजेंट की है, लेट्स रिप्रेजेंट द राइट हैंड साइड थ्रू वेन डायग्राम. अगेन आई एम स्केचिंग यूनिवर्सल सेट, दिस इज ए सेट, दिस इज बी सेट. नाउ ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट चेक करना है, तो पहले काम करते हैं, ए कॉम्प्लीमेंट को मैं शेक करता हूं. व्हाट वुड बी ए कॉम्प्लीमेंट? दिस ब्लैक शेडेड रीजन इज ए कॉम्प्लीमेंट, राइट? ए कॉम्प्लीमेंट इज दिस ब्लैक शेडेड रीजन. नाउ अब सपोज आप ऐसे सोचिए कि मैं बी कॉम्प्लीमेंट भी रिप्रेजेंट करना चाहता हूं, तो लेट्स सपोज फॉर बी कॉम्प्लीमेंट रेड रीजन इज देयर, राइट? तो ओवर हियर बी कॉम्प्लीमेंट इज रिप्रेजेंटेड बाय रेड शेड रीजन. अब सोचिए राइट हैंड साइड में आपको कैलकुलेट क्या करना था, ए कॉम्प्लीमेंट बी कॉम्प्लीमेंट का कॉमन पार्ट. तो ब्लैक शेड रीजन और रेड शेड रीजन का कॉमन पार्ट कौन सा हुआ? इट इज क्वाइट कॉम्प्लेक्स, यहां से ऐसे समझने से थोड़ा सा है, बट अगर आप फोकस सही ढंग से करते हैं यू कैन जज दैट. कौन सा ऐसा रीजन है जहां पे ब्लैक की भी शेडिंग है और रेड की भी शेडिंग है?
प्लीज कॉन्सेंट्रेट ओवर हियर, ब्लैक की भी शेडिंग है और रेड की भी शेडिंग है, जरा एक मिनट देखिएगा प्लीज ध्यान से। जो मैंने ये ट्रेसिंग की है उस ट्रेसिंग के अंदर रेड शेडेड और ब्लैक शेडेड में कॉमन पार्ट कुछ भी नहीं, ध्यान से देखिए ये वाला जो रीजन है इस साइड का ये सिर्फ ब्लैक शेडेड है, ये सिर्फ रेड शेडेड है, ये जिसमें कुछ भी नहीं है, बट इस ब्लैक जो जिनमें मैंने बाउंड्री मार्क की इसके बाहर के बारे में सोचिए, इसके बाहर जो रीजन है वहां पे ब्लैक की भी रीजन शेडेड है और रेड शेडेड रीजन भी है, राइट। सो इसका मतलब क्या बना कि ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट एक्चुअली क्या हुआ, ये ब्लैक शेडेड रीजन जिसकी मैंने बाउंड्री मार्क की है उसके बाहर ये इंटरनल रीजन कौन सा है, ए यूनियन बी, उसके बाहर का मतलब क्या बना उसका कॉम्प्लीमेंट। सो A complement, intersection B complement, is A union B called complement. अब अगेन वाइस वर्सा इसका से पेन डायग्राम के थ्रू भी चेक करेंगे, A union B का complement क्या था, इन दोनों सर्कल के बाहर का रीजन, तो अल्टीमेटली A complement intersection B complement में जो रीजन आया वो भी तो इन दोनों सर्कल के बाहर का ही आया, राइट। सो दिस इज हाउ De Morgan's law is proved. फर्दर आप इसकी वेरिफिकेशन सिंपल एग्जाम्पल के थ्रू भी कर सकते थे, लेट्स से यू डोंट वांट टू गो थ्रू द वेन डायग्राम, आप इसको ऐसे समझने की कोशिश करके देखिए, लेट्स सपोज यूनिवर्सल सेट 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6, ए सेट कंटेनिंग 1, 2 एंड 3, बी सेट कंटेनिंग 3, 4 एंड 5। अब आप लेफ्ट साइड पहले कैलकुलेट करिए फिर राइट हैंड साइड कैलकुलेट करिए, व्हाट वुड बी लेफ्ट हैंड साइड, थिंक इन दिस मैनर, लेफ्ट हैंड साइड क्या है, ए यूनियन बी का होल कॉम्प्लीमेंट। सो लेट्स गो इन अ स्टेप मैनर, फर्स्टली यू कैलकुलेट ए यूनियन बी, व्हाट वुड बी ए यूनियन बी, 1, 2, 3, 4 एंड 5। नाउ इन द नेक्स्ट स्टेप कैलकुलेट ए यूनियन बी होल कॉम्प्लीमेंट, पहले हमने ए यूनियन बी कैलकुलेट किया फिर उसका कॉम्प्लीमेंट, तो यूनिवर्सल में से ए यूनियन बी को डिस्कार्ड किया तो क्या रहेगा, सेट कंटेनिंग 6 ओनली, सो दिस इज द लेफ्ट हैंड साइड। अब आप राइट हैंड साइड पे सोचिए, ए कॉम्प्लीमेंट कैलकुलेट करिए, व्हाट वुड बी ए कॉम्प्लीमेंट, यूनिवर्सल माइनस ए, यू हैव बीन लेफ्ट विद 4, 5, 6। सेम मैनर राइट हैंड साइड के हिसाब से आपको क्या चाहिए, बी कॉम्प्लीमेंट, वो कैलकुलेट करिए, सो यूनिवर्सल में से 3, 4, 5 डिस्कार्ड कर दिए, तो व्हाट आई हैव बीन लेफ्ट विद 1, 2 एंड 6। अब सोचिए राइट हैंड साइड के लिए आपको क्या कैलकुलेट करना है, ए कॉम्प्लीमेंट बी कॉम्प्लीमेंट का कॉमन रीजन, तो ए कॉम्प्लीमेंट एंड बी कॉम्प्लीमेंट का कॉमन रीजन, तो कॉमन कौन सा एलिमेंट हुआ, ओनली 6, राइट। सो लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड बोथ आर इक्वल, राइट। सो दिस स्टेटमेंट हैज बीन वेरीफाइड, दैट इज ए एंड बी होल कॉम्प्लीमेंट किसके इक्वल होता है, ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट। सिमिलरली according to De Morgan's law, A intersection B whole complement is equals to A complement union B complement. De Morgan's law के through हम दो concept को discuss करते हैं, दो sets की union का complement किसके इक्वल होगा, first का complement बीच में यहां पर union था तो यहां पर क्या होगा intersection, intersection second का complement, अगर ए इंटरसेक्शन बी का होल कॉम्प्लीमेंट है तो क्या आएगा, पहले का कॉम्प्लीमेंट, इंटरसेक्शन की जगह क्या आ जाएगा, यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, राइट। दिस इज अबाउट De Morgan's law। देन वी हैव नेक्स्ट कंसेप्ट, प्लीज सी टू दिस, A union A complement would be what? Please think in this manner. A और A complement का union करना है. आप example को pick कर सकते हैं. A was this. Union universal ये था. A complement क्या आया था हमारे पास? 4, 5 and 6. A and A complement. क्या करना है?
आपने इन दोनों का यूनियन करना है, ए यूनियन ए कॉम्प्लीमेंट। सोचिए जब हम यूनियन करते हैं तो क्या करते हैं, सारे एलिमेंट्स कलेक्ट करके लिख देते हैं, इसमें क्या था 1 2 3, इसमें क्या था 4 5 6, तो यूनियन में क्या आएगा 1 2 3 4 5 6, राइट। तो 1 2 3 4 5 6 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, यूनिवर्सल सेट को। इट मींस व्हाट, द कंक्लूजन इज ए यूनियन ए कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू व्हाट, यूनिवर्सल सेट। आप इसको वेन डायग्राम के थ्रू भी समझ सकते हैं, ये ए सेट था सर्कल के अंदर, सर्कल के बाहर था ए कॉम्प्लीमेंट, तो इनको कंबाइन करें तो क्या हो गया, यूनिवर्सल सेट। सो दैट इज द प्रॉपर्टी ए यूनियन ए कॉम्प्लीमेंट इक्वल टू यूनिवर्सल सेट। सेम मैनर प्लीज थिंक इन दिस मैनर, व्हाट वुड बी ए इंटरसेक्शन ए कॉम्प्लीमेंट, ए एन ए कॉम्प्लीमेंट, व्हाट आर द कॉमन एलिमेंट्स ओवर हियर, नथिंग। So it means what? A intersection A complement is what? An empty set. Because they don't share anything common. So the Venn diagram also. A set, A complement bahar ka. Common kya? Nothing. Right? So A intersection A complement equals to A intersection A complement equal to empty set. Right? So these are the properties. Aur ab iske basis pe aapse is exercise mein question puche jaate hain. Question bhi isi tarike se aapse diye diye jayenge ki जो मैंने आपसे एग्जाम्पल यहाँ पे समझाया उसी तरीके से। लेट सपोज आपके पास एक क्वेश्चन आ गया, ए सेट 1 2 3 यूनिवर्सल -3 -1 0 1 2 एंड 3। नाउ क्वेश्चन कुड बी लाइक दिस, फाइंड ए कॉम्प्लीमेंट, सेकेंड पार्ट ए इंटरसेक्शन, let's suppose B is also given over here, -3 -1, so A intersection B complement find out करना है, इस type के question रहेंगे। चलिए इनको complete भी कर लेते हैं, जरा check करिए, A set के अंदर 1 2 3 आता है, तो A complement में क्या आएगा, -3 -1 and 0, right? यहाँ का first part का answer, second part में क्या पूछा गया है, A and B complement का कॉमन एजेंट, तो आप पहले क्या करेंगे, बी कॉम्प्लीमेंट कैलकुलेट करेंगे। इफ बी इज गिवन, यू ऑलरेडी नो यूनिवर्सल सेट, व्हाट वुड बी बी कॉम्प्लीमेंट, इट वुड बी 0 1 2 एंड 3। अब आपको क्या करना था, ए एंड बी कॉम्प्लीमेंट में कॉमन ढूंढना था, व्हाट आर द कॉमन एलिमेंट्स ओवर हियर, 1 2 एंड 3, राइट। सो सच टाइप ऑफ क्वेश्चन आर देयर इन एक्सरसाइज 1.5। सो please firstly go through the concepts over here that I have discussed, then start with the exercise, right? That's it for today.